A very good morning to my dear students. Today we are going to study about the next part of the number system. Okay, this lecture is for class 9. In this lecture we are going to study about how to represent root of any number on a number line. In the previous class we already studied how to represent positive integer, negative integers, fraction on a number line. In this class we are going to study how to represent any root of any number on a number line. For example, in this class we are going to represent root 2 on a number line, root 3 on a number line, root 5 on a number line, root 6 on a number line, root 7 on a number line. Okay, this is very important class for you. You must know how to represent root 3, root 3, root 5, root 6 and root 7 on a number line. Okay, now I am going to start my lecture. Okay, my dear students, before knowing how to represent root 2, root 3 on a number line, we must know Pythagoras theorem. What is Pythagoras theorem? First of all, remember it, that Pythagoras theorem is hold good for right angle triangle. Means let this be a right angle triangle, okay, and here 90 degree angle. The side just in front of 90 degree is called hypotenuse and it is perpendicular. This is the base. Okay, Pythagoras theorem tells us the relation between perpendicular, hypotenuse and base. Means Pythagoras theorem gives relation between all the three sides of right angle triangle. Means how hypotenuse, base and perpendicular is related with each other in the case of right angle triangle, and that relation is hypotenuse chi square is equal to base chi square plus perpendicular chi square. Okay, this is Pythagoras theorem. And what is hypotenuse? Hypotenuse is equal to root under base chi square plus perpendicular chi square. Okay, concept clear? To my dear students, when we represent root of any number on a number line, we try to convert the number which is inside the root in this form. Okay, suppose we have to represent root 2 on a number line. Okay, what is the number inside the root? 2 is the number which is inside the root. So we are going to break this number in the form of root under b square plus p square. Okay, suppose we want to convert root 3. Suppose we want to represent root 3 on number line, what we will do? First of all, we convert 3 in the form of root under b chi square plus p chi square. If you want to represent root 5 on a number line, what you have to do? You have to break this 5 in
the form of root under b square plus p square. And this is the similar form 6 and 7. Okay? After doing this, let's see how we represent root 2 on a number line. Okay? First step, to convert 2 into a standard form, and that standard form is root under p chi square plus b chi square. How we are going to convert it? 2 can be written in the form of root under 1 chi square plus root under 1 chi square. 2 को क्या हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं? ये क्या है बेटा, रूट 2 ही तो आएगा. जो ये रूट 2 है, कैन बी रिटन इन दिस फॉर्म और नॉट? इट कैन बी रिटन इन दिस फॉर्म. हाउ? चेक इट. रूट ऑफ 1 इज 1, रूट लगाओ, रूट ऑफ 1 इज 1 एंड 1 का स्क्वायर. रूट ऑफ 1 इज 1, 1 का स्क्वायर. ओके, देन रूट अंडर व्हाट वी सी, 1 का स्क्वायर इज 1, 1 का स्क्वायर इज 1 एंड दिस नंबर गिव्स यू रूट 2. सिमिलर मींस रूट 2 कैन बी कन्वर्टेड इनटू रूट अंडर 1 का स्क्वायर प्लस 1 का स्क्वायर और नॉट? इट विल कन्वर्टेड इन दिस फॉर्म. सपोज दिस इज द परपेंडिकुलर, this is the base. Okay, this is perpendicular and this is base. Now what we are going to do, we are going to, ये क्या हो गया बेटा, बेस हो गया, इसी फॉर्म में आ गया ना. ये रूट 2 को हम लोगों ने किसमें कन्वर्ट किया, रूट अंडर पी का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर या बेस का स्क्वायर प्लस पी का स्क्वायर के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया. अब यहां पे p क्या है, 1 है. यहां पे b क्या है, 1 है. मींस हम लोग क्या करेंगे, 1 यूनिट बेस लेंगे, 1 यूनिट परपेंडिकुलर लेंगे, ठीक है. और विद द हेल्प ऑफ पाइथागोरस थ्योरम हम लोग क्या करेंगे, हाइपोटेन्यूज को डिराइव करेंगे, ठीक है. अब इस चीज को देखो, कन्वर्ट करना समझ गया. जैसे फॉर एग्जांपल रूट 3 है, रूट 3 को कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, इसको हम क्या लिख सकते हैं, रूट अंडर रूट 2 का होल स्क्वायर प्लस रूट 1 का होल स्क्वायर. लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं. रूट 2 क्या, रूट 2 का होल स्क्वायर क्या देगा आपको, 2 देगा. ये 1 रूट अंडर 1 उसका स्क्वायर क्या हो, 1 प्लस 1, ये क्या हो रूट 3. मींस रूट 3 कैन बी कन्वर्टेड इनटू दिस फॉर्म. हम लोग क्या करेंगे, जो भी जिसका रूट निकालना है उसको हम लोग एक स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे. वो मेरा स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होगा, रूट अंडर परपेंडिकुलर बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर के स्क्वायर. अगर रूट 5 को करना हो क्या कर सकते हैं, रूट अंडर 4 का स्क्वायर प्लस रूट अंडर 1 का स्क्वायर. रूट अंडर 4, 2 ओवर 2 का स्क्वायर, 4 प्लस 1 क्या हो गया, 5 हो गया. क्या ये इस स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया? अब देखो, जब इस स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर लोगे उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उसको नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है. अब देखते हैं कैसे नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है. देखो, जब भी हम लोग किसी भी, चाहे पॉजिटिव इंटीजर हो चाहे नेगेटिव इंटीजर हो, जब भी हम उसको नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं, एक नंबर लाइन को ड्रॉ करते हैं. अब हम लोग क्या करेंगे, रूट 2 को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करेंगे. तो सबसे पहला स्टेप मेरा क्या हुआ, वी विल ड्रॉ ए नंबर लाइन. ओके, एक नंबर लाइन को ड्रॉ करेंगे और इस नंबर लाइन के ऊपर किसी भी पॉइंट पर 0 को इंडिकेट कर ले. एंड व्हाट इज 0? 0 इज इन इटसेल्फ ए इंटीजर. ओके, 0 इज नाइदर ए पॉजिटिव इंटीजर नॉर नेगेटिव इंटीजर.
जीरो क्या अपने आप में एक इंटीजर है, ठीक है। जीरो की जब हम जीरो की इस साइड मूव करेंगे क्या होगा, पॉजिटिव, और इस साइड नेगेटिव। तो इक्वल इंटरवल में इस नंबर लाइन को क्या करेंगे, ब्रेक करेंगे। मींस इक्वल मैग्नीट्यूड में, इक्वल यूनिट्स में हम लोग क्या करेंगे, इस नंबर लाइन को ब्रेक करेंगे। जैसे वन यूनिट ले लेते हैं, ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव, इधर क्या होगा माइनस वन एंड सो ऑन, ठीक है। दिस इज द नंबर लाइन एंड व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू रिप्रेजेंट रूट टू ऑन दिस नंबर लाइन। आफ्टर दैट व्हाट आई टोल्ड यू, आफ्टर ड्रॉइंग नंबर लाइन वी कन्वर्ट रूट टू इन द फॉर्म ऑफ रूट अंडर बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। इस फॉर्म में कैसे कन्वर्ट हुआ, रूट अंडर रूट वन का स्क्वायर प्लस रूट वन का स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करेंगे, जब इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, रूट वन क्या होता है बेटा, वन होता है, तो ये क्या हुआ रूट वन, ये मेरा क्या है बेस है, ये मेरा क्या है परपेंडिकुलर है, ठीक है, क्योंकि इस फॉर्म में क्या है बेस ये है परपेंडिकुलर ये, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, बेस मेरा क्या है रूट वन है, और वन क्या हुआ रूट वन क्या हुआ वन देगा, हम लोग वन यूनिट नंबर लाइन पे सेलेक्ट करेंगे, ये मेरा क्या है वन यूनिट है, एंड व्हाट इज दिस, दिस इज द बेस, ओके। आफ्टर दैट हम लोग क्या करेंगे, इस पॉइंट को ए नाम दो, यहां पे बी दे दो, ठीक है। मींस बेस मेरा क्या है ए बी, एंड ए बी इज इक्वल टू वन यूनिट। व्हाट इज बेस हियर, बेस इज ए बी एंड ए बी इज इक्वल टू वन यूनिट। इसके बाद क्या करेंगे, वी हैव टू ड्रॉ परपेंडिकुलर, एंड व्हाट इज द मैग्नीट्यूड ऑफ परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर इज इक्वल टू रूट वन, एंड व्हाट इज रूट वन बेटा, रूट वन मींस वन, ओके, मींस परपेंडिकुलर इज आल्सो वन, मींस वी हैव टू ड्रॉ ए परपेंडिकुलर एट पॉइंट बी एंड द मैग्नीट्यूड ऑफ दिस एंड लेंथ ऑफ दिस परपेंडिकुलर इज इक्वल टू वन यूनिट, ओके। हम लोग क्या करेंगे, बी पॉइंट पे एक परपेंडिकुलर को ड्रॉ करेंगे, और इस पॉइंट पे जो परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे क्या होगा, वो वन यूनिट होगा। मींस जितना मैग्नीट्यूड इसका होना चाहिए उतना ही यूनिट के लेंथ को यहां पे ड्रॉ करेंगे। तो जब भी हम लोग इसको ड्रॉ करेंगे, हम लोग के पास क्या है, दो मेथड है, यू कैन ड्रॉ परपेंडिकुलर एट पॉइंट बी विद द हेल्प ऑफ द कंपास, ओके। बट क्योंकि हम लोग भी ऑनलाइन क्लास में है तो टाइम वेस्ट ना हो, इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, कंपास की मदद से नहीं करेंगे, हम रफली ड्रॉ करेंगे। बट एट योर होम यू विल ड्रॉ परपेंडिकुलर एट पॉइंट बी विद द हेल्प ऑफ द कंपास, ओके, कॉन्सेप्ट क्लियर, ओके। आई एम गोइंग टू टीच यू हियर हाउ यू कैन ड्रॉ परपेंडिकुलर एट एनी पॉइंट विद द हेल्प ऑफ कंपास। व्हाट यू विल डू, फर्स्ट ऑफ ऑल मेक ए स्ट्रेट लाइन, एंड द पॉइंट वेयर यू हैव टू ड्रॉ परपेंडिकुलर टिल इट एट सेंटर। फॉर एग्जाम्पल वी आर गोइंग टू ड्रॉ परपेंडिकुलर एट पॉइंट बी, तो बी इज टेकन एज सेंटर, एंड विद दिस सेंटर वी ड्रॉ ए सेमी सर्कल विद द हेल्प ऑफ कंपास। इन दिस वे वी ड्रॉ ए सेमी सर्कल ऑन द लाइन विद द हेल्प सच दैट बी इज द सेंटर ऑफ दिस सेमी सर्कल। इसके बाद क्या करो, सिंपली जो हम लोग कंपास के रेडियस को चेंज नहीं करेंगे, विदाउट चेंजिंग द रेडियस ऑफ कंपास, हम लोग इस पॉइंट से क्या करेंगे, एक मार्क देंगे, कट करेंगे सेमी सर्कल को, यहां पे कट किया। इसके बाद क्या करेंगे, एक और कट मारेंगे विदाउट, हमेशा याद रखना हम लोग कंपास जिस जितना रेडियस का सेमी सर्कल ड्रॉ किए हैं उतना ही रेडियस से हम लोग क्या करेंगे, इस सेमी सर्कल को कट मार देंगे, यहां पे दिए। उसके बाद क्या करेंगे, इस पॉइंट से
इस तरह का आर्म ब्लॉक रहेगा, कहां से? यहां से। सिमिलरली इस पॉइंट से एक आर्क इधर ड्रॉ करो, ठीक है? अब दोनों को मिला दो, ठीक है? अब ये क्या होगा बेटा? परपेंडिकुलर होगा। तो इसी सिस्टम को हम लोग क्या करेंगे, बी पॉइंट पे ड्रॉ करेंगे परपेंडिकुलर, ठीक है? लेकिन हम अभी क्या करेंगे, आप लोग इस तरह ड्रॉ करोगे, मैं विद द हेल्प ऑफ स्केल हम लोग क्या करेंगे परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे। आप किस से ड्रॉ करोगे? विद द हेल्प ऑफ कंपास, ओके? अब देखो यहां पे क्या करें, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किए, अब जितना यूनिट इसका लेंथ है उतना ही यूनिट के लेंथ को यहां पे इस परपेंडिकुलर पर कट करो, ठीक है? कट कर दिए। कट करने के बाद क्या करेंगे, ये मेरा क्या होगा परपेंडिकुलर, क्योंकि मैं रूट टू को कैसे लिखा था, इन द फॉर्म ऑफ बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर, कैसे लिखाया था, रूट अंडर वन का स्क्वायर प्लस रूट अंडर वन का स्क्वायर, ठीक है? अब ये क्या है, वन यूनिट्स, ये भी मेरा क्या वन यूनिट्स है ना। अब सिंपली क्या करो, इस दोनों को मिला दो, मिला दिए, ये मेरा क्या बेस है, ये मेरा क्या परपेंडिकुलर है, बेटा ये क्या हुआ हाइपोटेनस होगा, ये हाइपोटेनस होगा। अब जब हम लोग शुरू में ही स्टार्ट किए थे इस लेक्चर को, तो एक थ्योरम को पढ़े थे, पिथागोरस थ्योरम को। पिथागोरस थ्योरम क्या बोलता है, रूट ऑफ परपेंडिकुलर जब बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर इज इक्वल टू हाइपोटेनस, मींस हाइपोटेनस बराबर क्या होगा, रूट अंडर बेस का स्क्वायर दैट इज वन का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, एंड व्हाट इज परपेंडिकुलर, वन का स्क्वायर, एंड इट गिव्स यू वन प्लस वन दिस इज इक्वल टू टू, मींस दिस हाइपोटेनस इज इक्वल टू रूट टू। यहां पे हाइपोटेनस क्या है, रूट टू है, ठीक है, रूट टू है ना, रूट टू हाइपोटेनस। अब क्या करेंगे, विद द हेल्प ऑफ कंपास, कंपास की मदद से, और कंपास का याद रखना, कंपास का जो लेंथ है, ठीक है, कंपास के पिन पॉइंट का और आपके जो मार्कर या पेन है उसके बीच का डिस्टेंस क्या होना चाहिए, इज इक्वल टू द लेंथ ऑफ द हाइपोटेनस। मतलब हम इस हाइपोटेनस को रेडियस मानते, इस हाइपोटेनस को रेडियस मानते हुए एक आर्क ड्रॉ करेंगे, सच दैट दिस आर्क विल कट द नंबर लाइन, एंड द पॉइंट वेयर दिस आर्क विल कट द नंबर लाइन, दैट पॉइंट रिप्रेजेंट रूट टू ऑन द नंबर लाइन। आई रिपीट इट अगेन, जो हाइपोटेनस है क्या करेंगे, हाइपोटेनस के लेंथ के इक्वल रेडियस से हम लोग क्या करेंगे, इस पॉइंट से, मानो ये हाइपोटेनस है मेरा, अपने कंपास का क्या करेंगे, रेडियस कितना लेंगे, दिस इज इक्वल टू हाइपोटेनस, यहां हाइपोटेनस कितना रूट टू, इतना लेंथ का रेडियस लेंगे और एक आर्क ड्रॉ करेंगे, सच दैट वो आर्क क्या करे, कट करे किसको, नंबर लाइन को। मान लो यहां से हम लोग एक आर्क ड्रॉ किए इस तरह से, ठीक है, और ये आर्क क्या है, इस आर्क का रेडियस कितना है, द रेडियस ऑफ दिस आर्क इज इक्वल टू द लेंथ ऑफ द हाइपोटेनस, एंड व्हाट इज द लेंथ ऑफ द हाइपोटेनस, बेटा द लेंथ ऑफ द हाइपोटेनस इज रूट टू, ठीक है? अब मैंने क्या बोला था, द पॉइंट वेयर द आर्क कट द नंबर लाइन, दैट पॉइंट रिप्रेजेंट रूट टू, मतलब ये पॉइंट क्या रिप्रेजेंट करेगा, रूट टू को। तो ये हमें होता है रूट टू को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करने का। हमने क्या किया, सबसे पहले रूट टू को ब्रेक किया इसके फॉर्म में, बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, क्या हुआ, रूट अंडर वन का स्क्वायर प्लस रूट अंडर वन का स्क्वायर, ब्रेक करने, ब्रेक करने के बाद हमने क्या किया, एक नंबर लाइन को ड्रॉ किया, ठीक है? नंबर लाइन को ड्रॉ करने के बाद किसी एक पॉइंट पे जीरो इंटीजर को सिलेक्ट किया, और जीरो इंटीजर क्या है, न्यूट्रल है, नाइदर पॉजिटिव इंटीजर कहलाता है नॉर नेगेटिव इंटीजर कहलाता है। उसके बाद हमने क्या किया, ये मेरा क्या था, बेस,
ये मेरा क्या था परपेंडिकुलर, तो हमने क्या किया रूट अंडर वन क्या देगा वन वन यूनिट्स लेंथ का बेस लिया किस पे नंबर लाइन पे और विद द हेल्प ऑफ कंपास क्या किए एट पॉइंट बी हमने क्या किया ड्रॉ किया क्या चीज परपेंडिकुलर और उस परपेंडिकुलर का लेंथ कितना था वन यूनिट ठीक है उसके बाद क्या किए दोनों पॉइंट को मिला दिए और ये क्या हुआ हाइपोटेनस और ये हाइपोटेनस क्या हुआ रूट अंडर टू और इस नेक्स्ट स्टेप क्या किए रूट टू को रेडियस मानते हुए एक आर्क को ड्रॉ किए सच दैट दिस आर्क विल कट द नंबर लाइन एट ए पॉइंट एंड द पॉइंट व्हेयर दिस आर्क कट द नंबर लाइन दैट पॉइंट विल रिप्रेजेंट रूट टू ठीक है एनी डाउट इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी ऑन द ऑन आवर स्कूल व्हाट्सएप ग्रुप ओके इसके बाद हम लोग क्या करें बेटा रूट टू को पढ़ लिए अब क्या करेंगे रूट थ्री को किस तरह नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करेंगे देखो जब तुम रूट टू को रिप्रेजेंट किया अब देखो यहीं पे बताता हूं ठीक है चलो यहीं पे बताता हूं ये क्या मेरा रूट टू है एक मिनट ओ ये रूट टू है अब हमको क्या करना है रूट थ्री को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना कैसे करेंगे सबसे पहले क्या करेंगे ब्रेक करेंगे किसको एक रूट थ्री को स्टैंडर्ड फॉर्म में वो स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होगा रूट अंडर पी का बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर अब रूट थ्री को क्या लिख सकते हैं रूट अंडर रूट टू का स्क्वायर प्लस रूट वन का स्क्वायर लिख सकते हैं ना कैन रूट थ्री बी रिटन इन द फॉर्म ऑफ रूट टू का स्क्वायर प्लस रूट वन का स्क्वायर रूट होल का रूट लिख सकते हैं रूट टू का होल स्क्वायर रूट टू का स्क्वायर क्या होगा टू होगा रूट वन का स्क्वायर क्या होगा वन होगा रूट अंडर टू प्लस वन क्या होगा रूट थ्री होगा इक्वल है कैन माय डियर स्टूडेंट कैन रूट थ्री रिप्रेजेंट इन दिस फॉर्म यस इट कैन रिप्रेजेंट इन दिस फॉर्म मीन्स इफ यू वांट टू ड्रॉ इफ यू वांट टू रिप्रेजेंट रूट थ्री ऑन नंबर लाइन व्हाट यू हैव टू डू यू फर्स्ट यू हैव टू ब्रेक और ब्रेक रूट थ्री इन दिस फॉर्म बी ए स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर ठीक है अब देखो यहां पे क्या है रूट टू का होल स्क्वायर तो सबसे पहले क्या करना चाहिए अगर आप रूट थ्री को ड्रॉ करने जा रहे हो सबसे पहले आप क्या करोगे रूट टू को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करोगे अब मेरा ये क्या था रूट टू था हाइपोटेनस ये क्या था बेटा बेटा रूट टू था ना था कि नहीं था था ना अरे ये ए है बी है ये सी है ए सी ए सी का लेंथ कितना था AC is equal to root under 1 का स्क्वायर प्लस 1 का स्क्वायर ये 1 क्या था बेस ये 1 क्या था परपेंडिकुलर तो AC बराबर क्या था root 2 आया था ना अब देखो यहां पे root 2 क्या है बेस है और ये क्या परपेंडिकुलर तो यहां पे क्या करेंगे जो root 2 के लिए हाइपोटेनस था उसको हम लोग क्या करेंगे root 3 के केस में इसको हम लोग बेस मानेंगे ठीक है मतलब अब क्या होगा रूट जो एसी है एसी क्या होगा बेस होगा बेटा एसी क्या होगा बेस होगा ठीक है एसी को बेस मानते हुए एंड व्हाट इज द लेंथ ऑफ एसी द लेंथ ऑफ एसी इज रूट टू ठीक है इसको बेस मानते हुए हम लोग क्या करेंगे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे किसके ऊपर ऑन एसी ड्रॉ ए परपेंडिकुलर ऑन एसी ठीक है कैसे ड्रॉ करेंगे You will draw with the help of compass, but I am going to draw it with the help of a scale. Okay? अब देखो, एक perpendicular draw करेंगे। किसके साथ? AC पे वो perpendicular होगा, ठीक है? Draw किए, कर दिया ना? देखो, ये जो line है मेरा, ये line क्या है? AC के साथ perpendicular है। And what is the length of AC? The length of AC is root 2, ठीक है?
अब देखो परपेंडिकुलर यहां पे देखो बेटा परपेंडिकुलर का मैग्नीट्यूड कितना लेंथ कितना है √1 √1 कितना होता है परपेंडिकुलर का लेंथ कितना √1 कितना होता है 1 होता है मींस परपेंडिकुलर इज इक्वल टू 1 यूनिट क्या करेंगे यहां से ए पॉइंट से बी पॉइंट को मेजर करेंगे और उतने ही लेंथ को हम लोग क्या करेंगे ड्रॉ करेंगे ठीक है मानो ये इस पॉइंट पे कट करता हो इसका नाम ई दे देते हैं अब देखो ये क्या था मेरा 1 यूनिट ये क्या था 2 यूनिट ये भी क्या हो 1 यूनिट क्योंकि मैं इसके इक्वल यहां पे कट किया हूं ये मेरा क्या होगा 1 यूनिट ठीक है अब क्या करेंगे दोनों को मिला दो यहां से इस पॉइंट को 0 पॉइंट से मिला दो अब फॉर ट्रायंगल ए सी ई ये क्या है राइट एंगल ट्रायंगल है और इसमें ए सी क्या है हाइपोटेनस ई सी क्या है परपेंडिकुलर एंड ए सी क्या है बेस है ना अप्लाई करो क्योंकि ये क्या है पैथा एक राइट एंगल ट्रायंगल है हम लोग क्या करेंगे पैथागोरस थ्योरम को अप्लाई करेंगे कैसे होगा हाइपोटेनस इज इक्वल टू रूट अंडर बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर होगा ना बेस क्या मेरा √2 का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर क्या मेरा 1 यूनिट रूट अंडर 1 का स्क्वायर रूट क्यों 1 का स्क्वायर लिखो ये क्या होगा 2 प्लस 1 दिस इज इक्वल टू √3 मींस हाइपोटेनस इज इक्वल कितना हुआ √3 हुआ हाइपोटेनस कितना हुआ बेटा √3 अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा नेक्स्ट स्टेप विद द हेल्प ऑफ योर कंपास अपने कंपास की मदद से विद द हेल्प ऑफ कंपास व्हाट यू हैव टू डू हम लोग क्या करेंगे एसी एई एई के लेंथ ए का लेंथ कितना है √3 है √3 यूनिट्स है जो एसी एई का सॉरी एई का जो लेंथ हो इसके लेंथ का एक आर्क ड्रॉ करेंगे कहां पे एक आर्क ड्रॉ करेंगे एसी इस तरह क्या करो एई का लेंथ लो और एक इस तरह आर्क ड्रॉ करो सच दैट दिस आर विल कट आवर नंबर लाइन एट एनी पॉइंट ये क्या किए इस तरह से आर्क ड्रॉ किए और ये आर्क क्या किया नंबर लाइन को इस पॉइंट पे कट किया और यही पॉइंट क्या कहलाएगा √3 यही पॉइंट क्या कहलाएगा बेटा √3 समझ में आया सबसे पहले क्या किए जब भी √3 को ड्रॉ करना होगा सबसे पहले क्या करेंगे √2 को ड्रॉ करेंगे और ये जो हाइपोटेनस है √2 के केस में ये क्या होगा इसको बेस मानते हुए इस पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किए और उस परपेंडिकुलर का लेंथ कितना होगा 1 यूनिट उसके बाद ये हाइपोटेनस को मैच किए ये कितना होगा √3 यूनिट उसके बाद इस हाइपोटेनस के लेंथ को रेडियस मानते हुए एक आर्क को ड्रॉ करेंगे सच दैट दिस आर्क विल कट नंबर लाइन एट ए पॉइंट एंड दैट पॉइंट इज दैट पॉइंट रिप्रेजेंट √3 ऑन द नंबर लाइन ओके जब √3 को कर दो √4 क्या होता है √4 इज इक्वल टू ये क्या है पॉजिटिव इंटीजर है सिंपली क्या करो ये पॉइंट होगा √4 का होगा ना √4 क्या होगा √4 क्या होता है 2 जो 2 का पॉइंट होगा ये क्या होगा √4 हो जाएगा अब √5 को कैसे करेंगे तो याद रखना देखो √5 कैसे ब्रेक करते हैं अब √5 देख लो ठीक है सब सिमिलर यही स्टेप को आप बार बार फॉलो करोगे स्टेप सेम रहेगा इसी स्टेप को फॉलो करते हुए हम लोग आगे मूव करेंगे ठीक है इसी स्टेप को फॉलो करते हुए हम लोग क्या करेंगे आगे मूव करेंगे ठीक है सारा जो स्टेप है इसी तरह √6 में भी यही होगा √5 में भी यही होगा देखो √5 फर्स्ट स्टेप बेटा हम लोग क्या करेंगे √5 को ब्रेक करेंगे किस फॉर्म में रूट अंडर बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर ठीक है बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर के स्क्वायर के फॉर्म में √5 को ब्रेक करेंगे क्या होगा √4 का स्क्वायर प्लस √1 का स्क्वायर होगा और √4 क्या होगा √4 इज इक्वल टू 2 एंड 2 का स्क्वायर क्या होगा बेटा 4 होगा √4 का क्या होगा 2 और 2 का स्क्वायर 4 √1 1 होगा 1 का स्क्वायर 1 ये क्या होगा
रूट फाइव होगा। मीन्स हम लोग सबसे पहला स्टेप क्या किए, इसको ब्रेक किए किसके फॉर्म में, रूट अंडर बी के स्क्वायर प्लस किसके परपेंडिकुलर के स्क्वायर। अब देखो यहां पे बेस क्या है, रूट फोर है, यहां पे परपेंडिकुलर क्या है, रूट वन है। ये क्या मिला बेस, ये क्या मिला परपेंडिकुलर, ठीक है, ये बेस है। अब रूट फोर क्या होता है, टू, रूट वन क्या होता है वन। मीन्स जब हम लोग रूट फाइव को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करेंगे तो बेस कितना होना चाहिए, दो यूनिट्स, और कितना होना चाहिए, वन यूनिट्स। इसके लिए क्या करो, सिमिलरली एक नंबर लाइन को ड्रॉ करो, ठीक है, किसी एक पॉइंट पे जीरो को सिलेक्ट करो, इधर क्या होगा पॉजिटिव इंटीजर सिक्स हुआ। इसके बाद क्या करेंगे, देखो ये किस फॉर्म में था, रूट अंडर रूट फाइव किसे लिखे थे, रूट फोर का स्क्वायर प्लस रूट वन का स्क्वायर लिखे थे। अब देखो यहां पर मेरा बेस क्या था, बेस इसका रूट फोर, और रूट फोर कितना होता है टू, तो बेस मेरा क्या है रूट टू, वन यूनिट, वन यूनिट क्या होगा टू यूनिट होगा, ये टू यूनिट क्या होगा मेरा यहां से यहां तक, ये मेरा क्या होगा बेस, ठीक है, और ये बेस कितना है रूट, ये कितना है टू यूनिट, ठीक है। अब परपेंडिकुलर कितना मेरा पास वन, अब क्या करेंगे इस वन, ये पॉइंट ए है इसको बी मान लो, एट पॉइंट बी विद द हेल्प ऑफ कंपास वी ड्रॉ ए परपेंडिकुलर, ठीक है, परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, लेकिन मैं यहां पे स्केल से ड्रॉ कर रहा हूं, ठीक है, कहां पे बी पॉइंट पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करो, परपेंडिकुलर ड्रॉ करने के बाद क्या करेंगे, मेरा परपेंडिकुलर कितना है, परपेंडिकुलर वन यूनिट है, वन यूनिट के लेंथ को मेजर करेंगे, ये वन यूनिट है मेरा, और इसके इक्वल यहां पर क्या करेंगे कट मार देंगे किससे, कंपास की मदद से, ये कितना हुआ वन यूनिट। अब इसको क्या करो ओरिजिन से मैच कर दो, ओरिजिन से मिला दिए। अब देखो ये बेस कितना था मेरे पास टू यूनिट, क्या हो जाएगा ये रूट अंडर टू का स्क्वायर प्लस ये क्या वन यूनिट वन का स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा रूट अंडर फोर प्लस वन इज इक्वल टू रूट फाइव, मतलब इसका हाइपोटेनस कितना होगा रूट फाइव आएगा, किसी कोई दिक्कत, हाइपोटेनस इज इक्वल टू फाइव है। अब क्या करो सिंपली इस ए बी इसको सी पॉइंट लो, ए सी को रेडियस मानते हुए एक आर्क ड्रॉ करो सच दैट दिस आर्क विल कट द नंबर लाइन एंड द पॉइंट वेयर दिस आर्क कट द नंबर लाइन दैट पॉइंट रिप्रेजेंट रूट फाइव। क्या करेंगे ए सी को ये हाइपोटेनस को के लेंथ के इक्वल एक रेडियस लेंगे, उस रेडियस से क्या करेंगे उतना ही रेडियस का एक आर्क ड्रॉ करेंगे नंबर लाइन पे सच दैट वो क्या करे नंबर लाइन को कट करे किसी एक पॉइंट पे, जिस पॉइंट पे कट करेगा वो क्या रिप्रेजेंट करेगा रूट फाइव को। रूट फाइव को ड्रॉ करने के बाद क्या करो रूट सिक्स को देखो, रूट सिक्स को क्या लिख सकते हो रूट अंडर रूट फाइव का स्क्वायर प्लस रूट वन का स्क्वायर। रूट फाइव का स्क्वायर क्या होता बेटा, रूट फाइव क्या हुआ फाइव प्लस वन क्या हुआ सिक्स आया। मीन्स यहां पे मेरा ये क्या है रूट फाइव, रूट फाइव क्या है बेस, परपेंडिकुलर कितना है वन। मीन्स अगर रूट सिक्स को ड्रॉ करना चाहते हो पहले क्या ड्रॉ करेंगे रूट फाइव को। अब ये रूट फाइव का क्या है, रूट फाइव है ये, इसको बेस मानते हुए हम लोग क्या करेंगे वन यूनिट परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे किसके ऊपर एसी के ऊपर। अब एसी के ऊपर हम लोग क्या करेंगे कंपास के मदद से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, क्या करेंगे विद द हेल्प ऑफ कंपास विल ड्रॉ ए परपेंडिकुलर, ठीक है, ये परपेंडिकुलर ड्रॉ किए और उस पे वन यूनिट, ये क्या वन यूनिट है इसके लेंथ के बराबर यहां पे कट मार्क करेंगे, दोनों को मिला दो, मिला दिए। अब देखो ये रूट फाइव है यू वन है, कितना हो जाएगा रूट फाइव का स्क्वायर प्लस रूट वन का स्क्वायर, ये क्या देगा रूट अंडर फाइव प्लस वन सिक्स, मतलब ये क्या सिक्स है। अब इसका नाम ई दे दो, अब इस सिक्स को रूट सिक्स को ए ई को रेडियस मानते हुए एक आर्क को ड्रॉ करेंगे जो नंबर लाइन को किसी पॉइंट पे कट करेगा, मानो ये इस पॉइंट पे कट कर रहा है,
ये क्या हुआ रूट सिक्स को रिप्रेजेंट करेगा, रिप्रेजेंट करेगा। अगर आप क्या करो रूट सेवन को ड्रॉ करना चाहो, क्या करो रूट सेवन को कैसे लिख सकते हैं, रूट अंडर रूट सिक्स का स्क्वायर प्लस रूट वन का स्क्वायर लिख सकते हैं ना। आप देखो रूट सेवन को ड्रॉ करने से पहले रूट सिक्स को ड्रॉ करना होगा, ये क्या हो रूट सिक्स आया। अब क्या करेंगे ए ई के ऊपर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करो, कर दिए ड्रॉ, उसके बाद वन यूनिट के मैग्नीट्यूड में यहां पर कट मार करो, कट किया दोनों को मिला दो और इसी पॉइंट से ये क्या हुआ रूट सेवन होगा। अब इस आर्क को रेडियस मानते हुए एक आर्क इस तरह ड्रॉ करो और ये आर्क जिस पॉइंट पे नंबर नाइन को कट करेगा वो क्या होगा रूट सेवन होगा। तो इसी स्टेप को फॉलो करते हुए, ठीक है, इसी स्टेप को फॉलो करते हुए यू कैन ड्रॉ रूट टू रूट थ्री रूट फाइव रूट सिक्स रूट सेवन एंड सो ऑन द नंबर लाइन। ओके, अगर आज क्लास को यहीं पर रखते हैं, अगर आपको कहीं पे डाउट हो ठीक है यू कैन आस्क मी, ठीक है आप क्या करते हो मुझे पूछ सकते हो, या तो व्हाट्सएप ग्रुप में पूछ सकते हो या फोन करके आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। यही तरीका होता है, यही स्टेप आपको फॉलो करना होगा टू रिप्रेजेंट रूट ऑफ एनी नंबर ऑन ए नंबर लाइन। ओके, थैंक यू क्लास।